हेलो गाइज, आज अपन बनाने जा रहे हैं अदरक की बर्फी कैसे बनाई जाती है। तो मैंने ले ली है अपनी 250 ग्राम अदरक। ये अपनी अदरक न तो ज़्यादा मोटी है और नहीं ज़्यादा पतली है। तो मैंने इसको अच्छी तरीके से धो के छील ली है। फिर मैंने एक बार फिर से धो ली है ताकि गंदगी सारी बाहर चली जाए। तो अभी अपनी अदरक अच्छी तरीके से साफ हो गई है। तो अभी मैं इस अदरक के चक्कू की सहायता से छोटे छोटे टुकड़े कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए और ग्राइंडर के अंदर डाल लेती हूँ। तो मैंने पूरी अदरक को ग्राइंडर के अंदर डाल लिया है और ढक्कन लगा लेती हूँ और इसको एक बार पीस लेते हैं अपन। तो मैंने अदरक को पीस ली है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ चम्मच की सहायता से। आप देख सकते हो अभी अपनी अदरक अच्छे से नहीं पीसी। अभी अपन इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा दूध। मैंने डाल दिया आधा कप दूध और इसको एक बार फिर से पीस लेते हैं। तो आप देख सकते हो अपनी अदरक का पेस्ट अच्छे से बन के तैयार हो गया है। तो मैं इसको एक बर्तन के अंदर निकाल लेती हूँ। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख लीजिए अच्छे से पीस के तैयार हो गई है। 250 ग्राम तो मैंने अदरक ली थी, उसका अच्छे से पेस्ट बना लिया और 1 किलो लिया है मैंने खोवा। तो आप देख सकते हो ये अपना खोवा है। तो अभी अपन आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने चढ़ा दिया है गैस के ऊपर कढ़ाई। इसके अंदर डाल देती हूँ 250 ग्राम दूध। दूध अपना गर्म हो रहा है। तो दूध के अंदर अच्छे से उबाल आ गई है। तो अभी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ जो अदरक का आपने पेस्ट बना के तैयार किया था ना, वो एक बार इसको दूध के अंदर सेक लेते हैं। तो मैंने दूध के अंदर डाल दिया और इसको अच्छी तरीके से मिला रही हूँ ताकि अपनी अदरक का पेस्ट अच्छे से मिल जाए। आज अपन इस तरीके से अदरक बनाएंगे। छोटे बच्चे भी खा सकते हैं, बड़े भी खा सकते हैं। कड़ी नहीं लगेगी आपको। आप एक बार इस तरीके से अदरक बना के देखना। तो दूध के अंदर सिकते हो 10 मिनट हो गई है लगभग। तो आप देख सकते हो अच्छे से गाढ़ी हो गई है। तो अभी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ 2 चम्मच घी। तो अदरक के अंदर मैंने घी डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से मिला रही हूँ ताकि नीचे चिपके नहीं। अपन छोड़ देंगे तो ये नीचे चिपक सकती है। तो मैं इसको लगातार हिलाए जा रही हूँ। तो अच्छे से सिक रही है अपनी अदरक ताकि कड़वापन चला जाएगा। तो अदरक भी घी छोड़ने लग गई है। इसको पकाते हुए 5 मिनट हो गई घी के अंदर। तो अभी अपन इसके अंदर डाल देते हैं अपना खोवा। तो मैंने 250 ग्राम अदरक के साथ 1 किलो खोवा लिया है और इसको डाल देती हूँ और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। डालने के बाद आपको इसको लगातार चलाना है, नहीं ये नीचे चिपक जाएगी। आपको बीच में छोड़ना नहीं है, इसको लगातार धीरे धीरे चलाते रहना है। मावा को अपन अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सिकने देंगे ताकि अच्छे से सिक जाए। और गैस को आपको मीडियम रखनी है। तो आपको गैस को मीडियम रखते हुए आप इसको धीरे धीरे चलाते रहिए। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो मैं इसको लगातार चला रही हूँ। अभी अपना खोआ थोड़ा थोड़ा ब्राउन होने लग गया है। तो खोआ डालने के बाद मैं इसको लगातार हो गई 10 मिनट तक पका रही हूँ। तो अपना खोआ अच्छे से ब्राउन हो गया है। तो अभी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ 2 चम्मच घी फिर से। अभी मैंने इसके अंदर डाल दिए 2 चम्मच घी और इसको लगातार चलाए जा रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हो अपना खोआ कढ़ाई छोड़ने लग गया है। अभी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ चीनी। चीनी अपनी है 500 ग्राम, आधी किलो। तो चीनी मैंने डाल दी है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो आप सर्दियों में बना के खा सकते हो। अदरक बहुत कुछ फ़ायदा करती है। अदरक आपकी सेहत सही रहेगी, आपके खांसी नहीं होएगी, कभी भी आपकी जुकाम नहीं लगेगी। तो खोआ में चीनी डालने के बाद लगातार 5 से 7 मिनट हो गई है। मैं इसको चलाए जा रही हूँ। अपना खोआ अच्छी तरीके से गाढ़ा हो चुका है। तो आप देख लीजिए अच्छे से बन के तैयार हो गई है अपनी बर्फी। अभी मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ उठा के। तो एक प्लेट के अंदर मैं घी लगा लेती हूँ थोड़ा सा और प्लेट के अंदर निकाल लेती हूँ।
प्लेट में मैंने निकाल लिए। अच्छी तरीके से इसको जमा लेती हूँ और इसके ऊपर डाल देती हूँ अपनी ड्राई फ्रूट्स, जिसके अंदर मैं डालूँगी बादाम। आप इसके अंदर इलायची का पाउडर भी डाल सकते हो, पिस्ता भी डाल सकते हो, सब कुछ डाल सकते हो। तो अभी ये 2 घंटे के बाद अच्छे से जम के तैयार हो जाएगी अपनी बर्फ़ी। फिर अपन चाकू की सहायता से इनको काट सकते हैं और बर्फ़ी बना सकते हैं। तो आपको कैसा लगा हमारा वीडियो? सर्दियों में खाइए अदरक, घर पे बनाइए और ज़रूर खाइए आप भी। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, जब तक धन्यवाद।